Hello, very good evening, everyone. My name is Shubham Singhania, and I'm your mentor for UGC NET Paper 1, Paper 2, Commerce and Management. So I'm sure कि results आ गए हैं और आपके दिमाग में बहुत सारे सवाल होंगे कि किस तरीके से हमें prepare करना चाहिए, किन-किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए. So today I have Ms. Rakhi Kejriwal, who has qualified her UGC NET JRF in Commerce in this June 2020 attempt. And her percentile score is 99.97. So heartiest congratulations, Rakhi. All the best wishes from my side. And I'm sure that the discussion that we are going to have today is going to be very useful for our upcoming students. So please accept heartiest congratulations from my side and from the whole team of Anuj Jindal. Thank you, sir. How does it feel, Rakhi? Abhi out of the world feeling hai. And I didn't expect ki ye score hoga. And I'm feeling really very happy. Hello, lots of good wishes from my side. So my first question to you is that tell us something about your educational qualifications, what all you have pursued before giving this prestigious exam of UGC NET and qualifying it with 99.97 percentile, even when the students have claimed that the paper was one of the most difficult papers. So please tell us about this. So I have cleared my Chartered Accountancy course in 2015. Mm-hmm. And also, I am a qualified company secretary. I hold an All India rank in company secretary examinations. And I did my company secretary in 2012. Okay. So after that, I also did my MCOM from ICLU in 2018. Mm-hmm. And finally, this UGC NET in 2020. So I think I don't need much. I don't have to say much. मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, because she's already an all India rank holder in the professional exams like CA and CS. तो paper 2 की तो वैसे भी ज़्यादा इनको तैयारी की ज़रूरत पड़ी नहीं होगी. That is I'm assuming, because the level of difficulty of these exams are pretty high as compared to UGC NET. But still, formally, I would like to ask you that when did you actually plan कि अब CA कर लिया है, CS कर लिया है, that you want to get into teaching, and when did you start your preparation for UGC NET? Actually, I'm into teaching since 2012, when I was a student myself. I was a CA student, and I just cleared my CS. And since I got a rank, I was invited by many coaching institutes here. Kya aake padhao, try karu. So actually, I was teaching my friends over there, and also some of the students were elder than me. So tab se mujhe aisa hai ki teaching field mein hi rehna hai. And then I got into studies for this CA course. So 2015 mein CA complete hua. Then mera ek corporate job tha. So I did that corporate job. Then I came back to my hometown. Then I again realized ki no, teaching is my passion and I should continue that. So wo maine continue kiya. Then gradually I realized ki nahi, mujhe formally teaching mein hi apna career banana hai. So I thought of giving this MCOM exams in 2018. And then finally, I got to know about UGC NET in 2018. And since then, I'm planning ki ab ek formal career banate hain, ye exam dete hain. And finally, this lockdown happened, and it was a blessing for me basically ki mujhe time mila and maine devote karke isme commit hoke ekdam acche se perform kiya. So that's very nice of you, Rakhi, because like I have been telling my students ki a lot of negativity was there during this lockdown, but I'm glad that like somebody like you, who has such a vast experience into teaching and into corporate world also, made best use of time. And I'm sure that a lot of students are going to have one of the best teachers ahead with studying with you, all those who are going to study with you. Now, that brings me to my next question is ki apni strategy ke bare mein kuch bataiye, that what are the study materials that you have referred specifically for paper 1 as well as paper 2 commerce. So since, as you already said, that CA and CS ki wajah se conceptual clarity bahut hai, and since I'm into teaching field, and I can say that jab padhate hain to kuch zyada samajh aata hai. As a student utna nahi samajhte hain jab jitna padhate hain tab hum samajhte hain. So commerce paper 2 ke liye to conceptual clarity tha hi bahut hi acche se, and paper 1 ke liye I preferred KVS Madan book. Usse maine bahut hi MCQs wagera, I think 7 to 8 chapters ke maine acche se sare MCQs solve kiye the. And also many YouTube channels I preferred, like specifically Anuj Jindal. Okay. And wahan pe bahut sare jaise five question series chalte the, aur is tarah ke bahut sare videos the जहां मैंने एक्चुअली सारे वीडियोस देख के नोट्स बनाए हैं पूरे प्रॉपरली फॉर्म करके. एंड शुभम सर की एक और बात की बहुत कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पे बहुत ही फोकस करते हैं. सो हर एक टॉपिक का मैंने प्रॉपर नोट्स बनाया था
एंड उसके थ्रू स्टडी किया था. चलो दैट्स वेरी गुड, बिकॉज अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स हैव बीन टेलिंग कि आई हैव बीन टेलिंग देम एंड आई एम ग्लैड दैट यू हैड फॉलोड दैट, कि बहुत सारे क्वेश्चंस जब हमने लाइव सेशंस में किए थे तो व्हाट आई ऑलवेज ट्राई कि मैं सिर्फ आंसर्स ना बताऊं. बहुत सारे ऐसे चैनल्स होते हैं जो सिर्फ क्वेश्चन बता देते हैं, करेक्ट आंसर बता देते हैं, रीजन कभी नहीं बताते, तो उसका कुछ ज्यादा बेनिफिट होता नहीं है. आई वांट टू से दैट मुझे अभी भी याद है, वीडियोस चलते थे आपके तो आप हमेशा ये बोलते थे कि एक क्वेश्चन के थ्रू हमने 20 चीजें समझी हैं, 20 नई चीजें समझी. राइट. और उसके मैं एक्चुअली मैं नोट्स बनाती थी, मैं सिर्फ क्वेश्चन आंसर्स नहीं देख रही होती थी, दैट वाज एक्चुअली अ मटेरियल फॉर मी. तो मैं उसके नोट्स बना रही होती थी एंड उसके थ्रू मैंने बहुत सारे टॉपिक्स उसके थ्रू ही कवर कर लिए. So that's very good, because see, if I'm not wrong, if I could recall correctly, we have done 180 videos in this particular tenure for June 2020. So agar aap har 5 question ke andar 4-4 options se 20-20 concept bhi padh rahe the, to I think 1000 se zyada concepts aapke clear wahi ho gaye honge. So yes, so I'm glad that you have been using it. And also बहुत अच्छी चीज आपने कही कि अगर आप simultaneously notes बनाते रहते हैं तो होता क्या है कि जब आपके exam pass आ जाते हैं, जब आपके पास ज्यादा time नहीं होता, उस टाइम पे आप रिवीजन कर सकते हैं, क्योंकि वो खुद से आपके हाथों से बनाए हुए नोट्स हैं, तो आपको जल्दी समझ में आता है उससे. तो आई थिंक एवरीवन शुड फॉलो दैट स्ट्रेटजी. यस राखी प्लीज. आप लोगों के चैनल में आप लोग ने वो स्ट्रेटजी भी रख रखी थी कि आपने ऐसे लिख रखे हैं डे 1 डे 2 डे 3. सो आई यूज्ड टू राइट इन माय नोटबुक कि डे मैंने सारे डेज लिख लिए थे एंड देन आई यूज्ड टू टिक कि हां ये डेज की हो चुके हैं, ये डेज के वीडियोस हो चुके हैं. सो आई एक्चुअली कवर्ड ऑल दी वीडियोस बिफोर गिविंग दी एग्जाम्स. So I can just sum up of your preparation that if you are doing a systematic preparation, तो even अगर आपने बहुत ज्यादा time नहीं भी दिया है, for example she was like she told कि वो काम भी करेंगी, she was already working professional, तो अगर आप systematically पढ़ाई करें, proper notes बना रहे हैं, conceptual clarity ले रहे हैं, तो I think कुछ भी बड़े से बड़ा exam crack करना कोई मुश्किल काम नहीं है. And she has actually done it. So heartiest congratulations once again. I'm very glad that such kind of important aspects जो हमें पता नहीं चलते हैं एक्सपीरियंस के थ्रू, जो स्टूडेंट अपने एक्सपीरियंस कर रहे हैं, क्या चैलेंजेस आ रहे हैं उन्हें या क्या प्रॉब्लम्स वो फेस कर रहे हैं, वो भी हमारे सामने आज हाईलाइट होके आ रही है. सो राखी दैट ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट कोई कितना भी अच्छा स्टूडेंट हो उसको कोई ना कोई डिफिकल्टी जरूर आती है. सो जब आप एक वर्किंग प्रोफेशनल थे तो क्या आपका डेली रूटीन था एंड क्या आपको मेजर चैलेंजेस आ रहे थे उस टाइम ड्यूरेशन में प्रिपरेशन के टाइम? तो एक्चुअली सिंस आई सेड दैट मैंने लॉकडाउन में ही डिसाइड किया कि देना है मुझे एग्जाम, आई एक्चुअली स्टार्टेड प्रिपेयरिंग आई थिंक अप्रैल, सिंस अप्रैल. एंड क्योंकि स्टार्टिंग में हमारे यहाँ पे इंस्टीट्यूट में ऑनलाइन टीचिंग चालू हो गई थी सी एस स्टूडेंट्स के लिए, सो स्टार्टिंग में आई यूज टू डिवोट अराउंड 2-3 आवर्स एंड दैट टाइम ऑल्सो आई यूज टू मेक नोट्स. मैंने स्टार्टिंग से डिसाइड कर लिया था कि नोट्स बना लूंगी सो दैट बाद में प्रॉब्लम ना हो. सो आई वॉज प्रिपेयरिंग फॉर द एग्जाम बिफोर हैंड बेसिकली. सो उस टाइम अप्रैल में 2-3 आवर्स डिवोट करती थी एंड देन जैसे जैसे ग्रेजुअली टाइम नजदीक आते गया एंड एग्जाम्स पोस्टपोन भी हो रही थी, जैसा सारे स्टूडेंट्स जानते होंगे, बार बार पोस्टपोन हो रही थी. सो दैट वाज आल्सो मेजर एडवांटेज कि और रिवाइज करने का मौका मिल रहा था. लास्ट के आई थिंक 10-15 डेज आई टुक अ प्रोफेशनल लीव, मतलब मैंने प्रॉपर एक लीव लिया यहाँ पे कि मैं एकदम 10-10 घंटे 12-12 घंटे पढ़ना चाहती हूँ. मैंने बिल्कुल भी यहाँ पे क्लासेस वगैरह नहीं ली थी. And I used to devote 10 to 12 hours during the last 15 days, I guess. So what and I can understand is ki, what I can understand right now is that, like I have been telling a lot of people ki jo jab exams postpone ho rahe the, to kafi zyada aise students se jinhone actually padhna chhod diya tha ki sir padhne ka man nahi kar raha, we are getting demotivated. Whereas Rakhi has actually used that time अपनी positive motivation को बरकरार रखते हुए उन्होंने extra hours put किए जैसे जैसे exams pass आ रहे थे. तो I think that has made a lot of difference Rakhi. And now what were some of the challenges जो आपने face किए Rakhi? Yes, in paper one I think there were some factual chapters like higher education, people development and environment, and there was this ICT, information communication technology. So I am very bad at learning database questions. So I actually thought that ispe time waste karne se acha jo mera strength hai paper one mein, like I'm good at data interpretation, I'm good at logical reasoning, teaching aptitude. So I practiced more and more questions for those 7 chapters. Okay. But also I didn't leave those 3 chapters which I said. I matlab hota na overview, I took an overview of those chapters. And baki 7 chapters I did very thoroughly so as ki balance ho jaye.
So what I People can understand is I think that, actually I'm a CBSE student. So I never learned statistics. Like CA में भी CPT में statistics था. I won't argue with that. But I उसको around 8-9 years हो चुके हैं पढ़े हुए. राइट राइट वो पूरा हट चुका है मेरे दिमाग से. So statistics में भी ऐसा नहीं किया कि मैंने पूरा छोड़ दिया. Statistics में भी I did all the formulas and videos वगैरह देख के जो भी conceptual समझ सकती थी वो सब कुछ किया. So और ऐसे और कोई major challenge तो face नहीं किया. सो आई थिंक सबसे बेस्ट चीज आखी ने करी क्या है कि अपने स्ट्रेंथ्स पे प्ले किया है. दैट इज समथिंग दैट आई कैन अंडरस्टैंड. क्योंकि एवरी स्टूडेंट हैज देयर ओन स्ट्रेंथ एंड हैव देयर ओन वीकनेसेस. तो कई बार मैं स्टूडेंट से बात करता हूं तो दे टेल मी कि सर हम ये चैप्टर छोड़ के चले जाएंगे, ये सब्जेक्ट छोड़ के चले जाएंगे. बट वट यू हैव एक्चुअली डन इज कि आपने अपने स्ट्रेंथ्स को भी कवर किया एंड साथ साथ कोई टॉपिक बिना छोड़ते हुए उसका ओवरव्यू भी ले लिया. बिकॉज दैट्स अ वेरी गुड स्ट्रैटेजी. क्योंकि अगर 60-70% हमारी कट ऑफ जाती है, आप ऑलरेडी 60-70% सिलेबस कवर करके जा रहे हैं. सो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू स्कोर अबव 65%. तो जब आप 90% 100% सिलेबस कवर करेंगे देन ओनली इट इज टेक्निकली पॉसिबल कि आप GRF क्रैक कर पाएंगे. सो आई थिंक एवरीथिंग यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे वीडियोज हैं जो शायद मतलब मैंने भी आते स्टूडेंट देखे थे, आई वोंट डिनाई. उसमें ऐसा था कि आप कौन से 3 चैप्टर्स करके जा सकते हैं और पास हो सकते हैं, कौन से 4 चैप्टर्स कर सकते हैं पास हो सकते हैं. So, वो सब वीडियोस बोलते हैं बहुत ही मैनिपुलेटिव है, वो सब मत देखो. क्योंकि मैं भी उसमें फंसने वाली थी बट देन आई डिडंट डू दैट. उसमें भी ऐसा था कि ये चैप्टर छोड़ सकते हो, ये वाला कर सकते हो. बट देन आप खुद सोचो अगर आपने जो चैप्टर छोड़ा हो उसमें से 20 क्वेश्चंस आ जाए तो फिर हाउ इज इट पॉसिबल टू क्रैक दिस एग्जाम. तो इट्स बेटर कि आप थरो स्टडी करो, भले कुछ चैप्टर्स में बहुत ज्यादा फोकस नहीं करके दूसरे पे कर लो जो आपका स्ट्रेंथ है, बट एवरी चैप्टर यू शुड टच फॉर श्योर. So I think it's a very important thing that Raki has highlighted, because बहुत सारे ऐसे channels हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इसी तरीके से करते हैं, कुछ chapters cover करके चले जाते हैं, बाकी cover करके जाते नहीं है. And then the exam is so unpredictable कि आप कभी बता नहीं सकते कि किस chapter से ज्यादा आएगा. तो भले आप focus कर लीजिए कुछ topics पे जो आपके strength areas हैं, but at least don't leave some of the topics. So I think that was a very good strategy, Raki. Now my next question to you is कि काफी बार students हमें पूछते हैं कि सर past years लगा के चले जाएं, मॉक टेस्ट लगा के चले जाएं. सो आई वांट टू आस्क यू दैट हाउ मेनी पास्ट इयर्स हैव यू प्रैक्टिस, क्या सोर्स आपने यूज किया था, एंड साथ साथ आपने मॉक टेस्ट कितने प्रैक्टिस किए हैं एंड कैसे. ओके, सो फर्स्ट थिंग आई वुड लाइक टू टेल ऑल दी स्टूडेंट्स जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं, जो भी एस्पिरेंट हैं, कि सिर्फ ओनली मॉक एंड ओनली पास्ट इयर्स वोंट सॉल्व द प्रॉब्लम. सो आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही, उसके बाद आप भले एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हैं. सो ये धारणा बिल्कुल हटा दो कि सिर्फ पास्ट इयर्स कर लेंगे तो पास हो जाएंगे. दैट इज वन थिंग. सेकेंड, मैंने अराउंड 45 डेज पहले से ही, एग्जाम के 45 डेज पहले से ही मैं डेली के 100-100 क्वेश्चन सॉल्व करती थी. सो आई थिंक मैंने मोर देन 100 मॉक्स दिए होंगे. एंड ऑल्सो मैं बिल्कुल टाइम फ्रेम के हिसाब से करती थी. आई यूज टू स्टार्ट माई स्टॉप वॉच एंड उसके हिसाब से मैं फटाफट सारे क्वेश्चन करती थी. सो दैट आई गेट टू नो कि कितने टाइम में कितने क्वेश्चन हो पा रहे हैं, कितनी गलतियां हो रही है, किस तरह की गलतियां हो रही है. सो क्वेश्चन आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं होती है. एंड रिगार्डिंग पास्ट ईयर पेपर्स, अनुज जिंदल के बुक से ही मैंने, उनका एक बुक है आई थिंक 1500 प्लस क्वेश्चंस, तो मैंने वो दो बुक्स ली थी, पेपर वन के लिए भी पेपर टू के लिए भी. तो पेपर टू में देर आर 7 प्रीवियस ईयर पेपर्स जो मैंने पूरे के पूरे, और इन्होंने सारे शिफ्ट के पेपर्स दे रखे हैं बेसिकली. राइट, ऑल द शिफ्ट्स पेपर्स आर अवेलेबल. तो मैंने वो 7 पेपर्स पूरे अच्छे से सॉल्व किए थे टाइम लिमिट के हिसाब से. एंड दैट हेल्प्ड अ लॉट, क्योंकि जो भी मेरे फ्रेंड्स ने भी दिए हैं अभी एग्जाम, उनका सबका यही प्रॉब्लम था कि पेपर बहुत लेंदी था, 10 क्वेश्चन को सिर्फ आंख बंद करके टिक कर दिए. तो ये सब इश्यूज मेरे साथ नहीं हुए एटलीस्ट. सो व्हाट आई कैन अंडरस्टैंड राखी एंड दैट इट अपीयर्स टू मी दैट जो जो स्टूडेंट्स के चैलेंजेस आते हैं वो आपको भी आए थे, बट यू हैव सिस्टमैटिकली टैकल्ड इट. बिकॉज एक जो टाइम इशू आपने कहा, ये एक बहुत कॉमन इशू है जो हर स्टूडेंट बोलता है कि सर लास्ट तक आते आते 8-10 क्वेश्चन हमें टिक ही करने पड़ते हैं. सो आप देख सकते हैं कि इन स्पाइट ऑफ हैविंग सच अ गुड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इतना अच्छा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बैकग्राउंड होने के बाद भी उन्होंने इस एग्जाम को कैजुअली नहीं लिया है, मोर देन 100 मॉक टेस्ट लगाए हैं, वो भी टाइम के अकॉर्डिंग. बिकॉज क्या होता है कि अगर आप सिस्टमैटिकली टाइम को फॉलो नहीं करते, टाइम का नोट डाउन नहीं करते, तो आपको एग्जाम में पता ही नहीं चलेगा कि कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए कितने टाइम में. So I think that was a very good strategy and everyone should use it. Ek to mock test lagaiye, past years paper practice kariye, recent years ke, and
सिंसियरली लगाइए कि अगर आप 3 घंटे का पेपर है तो 3 घंटे प्रॉपरली बैठ के पेपर सॉल्व कर रहे हैं, ये नहीं कि 10 क्वेश्चन सॉल्व किए एंड फिर उठ गए, जो कि बहुत ही नॉर्मल प्रैक्टिस है स्टूडेंट्स की. सो आई सब चैनल्स जो आपको सजेस्ट करेंगे या कुछ टीचर्स ऐसे जो सजेस्ट करेंगे कि पहले पेपर 1 करना है या पहले पेपर 2 करना है, सो आप किसी का भी रूल मत अपनाओ, आप खुद देखो कि आप पेपर 1 में अच्छे हो या आप पेपर 2 में अच्छे हो, उससे चालू करो. क्योंकि आप अगर वो रूल ले लोगे कि हाँ पेपर 1 से करना है जबकि पेपर 1 वीक है, तो वो मैच नहीं होगा, फिर वो स्पीड में प्रॉब्लम हो जाएगी, आप घबरा जाओगे, कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा. तो जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं अपना बताती हूँ कि मेरा पेपर 2 स्ट्रांग था, कॉमर्स स्ट्रांग था, तो मैंने किसी की भी नहीं सुनी थी, मैंने पेपर 2 से ही चालू कर दिया था, तो वो मुझे कॉन्फिडेंस देता गया, फिर पेपर 1 पे मैं चली गई. सो वो भी एक अच्छी स्ट्रैटेजी है कि आपका जो कोर एरिया है उससे स्ट्रांग कीजिए, स्टार्ट कीजिए. तो मैं बस उस चीज को सेकंड करना चाहूंगा कि जो हमारी 3 मंथ स्ट्रेटेजी वीडियो थी उसके अंदर भी मैंने यही बोला था कि अगर आप साइमल्टेनियसली भी अगर तैयार करना चाहते हैं, क्योंकि कई स्टूडेंट्स का रहता है कि सर साइमल्टेनियसली दोनों प्रिपेयर कर लेते हैं, तो मैं कहता हूँ ठीक है, बट ऑलवेज स्टार्ट विद योर सब्जेक्ट विच आर योर स्ट्रेंथ, बिकॉज जैसे जैसे आप उनको सॉल्व करते जाएंगे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता जाएगा एंड जो सब्जेक्ट्स आपको आते हैं उसमें आपको टाइम भी कम लगेगा. सो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ रहा है एंड आपको टाइम भी कम लग रहा है, सो आप विद इन अ स्टिपुलेटेड टाइम अपने सिलेबस को रैप अप कर पाएंगे. So I think Sakshi has used all those strategy that we have discussed. So yes. I'm really glad with that. And now Sakshi, काफी professional बातें होंगी. Now let's come to your personal front. कि अब क्योंकि net qualify कर लिया है, आपने CACS already किया हुआ है, आप पढ़ा भी रहे हैं, तो अब क्या plan है? Do you want to continue your passion for teaching or do you want to get into research and PhD? क्या plans हैं आपके? बताइए. तो अभी एज ऑफ नाउ तो क्योंकि मैं टीचिंग फील्ड में हूँ, आई टीच सी ए स्टूडेंट्स हियर इन सूरत, सो मैं उसी में कंटिन्यू करूंगी. आई एम वेरी हैप्पी विद इट एंड टीचिंग मेरा, आई हैव रियलाइज्ड एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट आई रियलाइज इट सो सून कि यही मेरा पैशन है, यही मेरा फील्ड है. सो एज ऑफ नाउ आई एम इनटू टीचिंग एंड 6 months और 1 year डाउन द लाइन इफ आई फील और मैं मेरा अगर इंटरेस्ट जागता है रिसर्च में, सो आई एम एक्चुअली थिंकिंग ऑफ डूइंग PhD. ओके, आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड मूव, बिकॉज अगर आपको पता चल गया, दैट इज व्हाट आई से, कि अगर आपको अपना पैशन पता चल गया है, सो ऑलवेज ट्राई टू मेक योर पैशन एज योर प्रोफेशन. सो आई थिंक यू हैव ऑलरेडी डन दैट, यू हैव बीन डूइंग दैट. सो शी इज गोइंग फॉर टीचिंग एंड वंस आपको इंटरेस्ट लगे, आपको जब लगे कि नाउ यू आर कंफर्टेबल विद गोइंग फॉर रिसर्च, देन यू कैन प्रोबेबली मूव इनटू PhD. सो दैट इज वन थिंग दैट आई वुड लाइक टू हाईलाइट, कि डोंट रश इनटू PhD. इसलिए मत करिए जस्ट बिकॉज यू वांट टू गेट इनटू PhD, जल्दी से एक डिग्री लेना चाहते हैं, बिकॉज काफी सारे स्टूडेंट्स की टेंडेंसी रहती है कि सर बस एमकॉम खत्म किया, नेट खत्म किया, बिना समझे दैट व्हाट डज इट टेक इनटू PhD, व्हाट इज रिसर्च ऑल अबाउट, दे जस्ट वांट टू रश इनटू PhD. सो आई थिंक ये गलती नहीं करनी चाहिए, बाद में बहुत प्रॉब्लम होती है. सो आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड मूव फ्रॉम योर साइड ऑल्सो राखी. दैट ब्रिंग्स मी टू द लास्ट क्वेश्चन. क्योंकि इतनी अच्छी जर्नी रही है आपकी विद रिस्पेक्ट टू इतने अच्छे प्रोफेशनल कोर्सेज आपने किए, देन यू हैव स्कोर्ड सच हाई परसेंटेज इन UGC नेट, तो क्या एक एडवाइस है जो आप हमारे फ्यूचर स्टूडेंट्स को देना चाहेंगी जो UGC नेट के लिए अपियर होने वाले हैं जून 2021 में, मोस्ट प्रोबेबली जब एग्जाम अनाउंस हो जाएगा? सो आई थिंक जो मेरा था कि मैंने लॉकडाउन में पूरा प्रिपेयर किया है, इससे वर्स्ट सिचुएशन तो आई थिंक और कभी नहीं आने वाली है कि लॉकडाउन में आपको पूरा इस तरह से पढ़ना पड़ रहा है. क्योंकि देयर वाज ऑब्वियसली वी ऑल नो कि वो लॉकडाउन का एक स्ट्रेस समथिंग सबकॉन्शियस माइंड में था ही सबके कि लॉकडाउन है. सो देयर वाज नो, वो ब्रेक वाला टाइम भी मुझे नहीं मिलता था कि कहीं बाहर फ्रेंड्स के साथ चली गई या कुछ भी. सो देयर विल बी टाइम, जैसे अगर आप समझो 3 months के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, 6 months के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, वॉट एवर इज अ ड्यूरेशन, सो देयर विल बी टाइम जहां आप बहुत मोटिवेटेड फील करेंगे कि हाँ मुझे बहुत पढ़ना है, मैं इतने MCQs कर लूंगा, ऐसा वैसा. देयर विल बी टाइम्स जहां आपको पढ़ने का बिल्कुल ही मन नहीं करेगा, पूरा छोड़ देना चाहोगे. बहुत स्ट्रेसफुल टाइम्स भी आएंगे. एग्जाम के 10 days पहले मैं बहुत स्ट्रेस में चली गई थी कि क्या करना है, क्या मतलब करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए. सो ये सब थॉट्स भी आ रहे थे मुझे. सो अप्स एंड डाउन्स आएंगे, बट मेरा एक फोकस क्या था कि कंसिस्टेंट रहना है, हर दिन पढ़ना है. तो वो फोकस आप हमेशा याद रखना कि कोई भी दिन मिस मत करो, भले ही आप 1 घंटे पढ़ो, 10 घंटे पढ़ो, डजंट मैटर, बट वो कंसिस्टेंसी मेंटेन करके रखिए. सो दैट वुड बी वन थिंग. सेकेंड थिंग, कॉन्सेप्ट पे बहुत फोकस करो, क्योंकि assertion reasoning के बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल. सो अगर आप सेक्शन रट के चले गए हो, फॉर्मूलाज रट के चले गए हो, बट अल्टीमेटली वो assertion reason के हिसाब से जब क्वेश्चन पूछेंगे तो आपका कॉन्सेप्ट ही काम आएगा वहां पे. सो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी इज वेरी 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 नेसेसरी. और अनुज जिंदल सर के चैनल्स पे, शुभम सर जो कोई भी क्वेश्चन कराते हैं तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाई देते हैं, तो उसमें आपको कोई इशू होगा भी नहीं. दैट्स इट.
सो आई थिंक कि उन्होंने दोनों प्रॉब्लम्स पॉइंट आउट कर दिए हैं और उनके सॉल्यूशन भी साथ साथ दे दिए हैं कि एक तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी पे बहुत ज़्यादा फोकस करिए, बिकॉज सी मैं आपने जाके अभी जो हमारे व्यूअर्स हैं वो भी जब अलग अलग चैनल्स पे जाते होंगे, चाहे वो कोई भी चैनल हो, मैं अभी नाम नहीं लेना चाहूंगा, बट ऐसा होता है, एक टेंडेंसी क्या बन गई है कि सेम रिपीटेड क्वेश्चंस उठाए जो पास्ट ईयर्स में आए हैं एंड उनके आंसर्स बता दिए। तो एक तो पार्ट है कि वहां पे कंसेप्चुअल क्लैरिटी रह जाती है स्टूडेंट्स की। सेकेंड पार्ट क्या है कि जब तक आप नए क्वेश्चंस नहीं बनाएंगे, जैसे अगर आपको याद हो एक हमारे लाइव सेशंस के अंदर एक चीज फेमस हो गई थी कि सर आप बाउंसर्स कब कराएंगे, अगर आपको याद हो हमारे बाउंसर्स बहुत फेमस थे। और वो बाउंसर्स क्यों फेमस थे, बिकॉज यहाँ पे जो अनु जिंदल के अंदर टीम है वो खुद बैठती थी, ब्रेनस्टॉर्म करती थी एंड देन वी यूज टू क्रिएट क्वेश्चंस। तो जब आप नए क्वेश्चन बना रहे हैं तो स्टूडेंट की जो कंसेप्चुअल क्लैरिटी है वो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन पे चेक हो रही है एंड सेम लाइंस पे यूजीसी नेट अब एग्जाम्स कंडक्ट कराने लगा है, एनटीए के उसी तरीके के क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो अगर आप कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं लेंगे एंड आप कंसिस्टेंटली नहीं पढ़ेंगे तो आप कंसेप्ट भी भूल जाएंगे और एक बहुत मेजर गैप आ जाता है। सो आई थिंक उस गैप को नहीं आने देना चाहिए, भले आप एक घंटे पढ़ रहे हैं, दो घंटे पढ़ रहे हैं, लगातार पढ़ते रहिए एंड ट्राई टू फोकस ऑन कंसेप्चुअल क्लैरिटी। सो थैंक यू। सम पीपल जो मतलब हमारे ग्रुप में ऐसे बातें होती थी कि ये बाउंसर वाले क्वेश्चंस मत करो क्योंकि इतना टफ नहीं आता है और इस तरह से, बट देन वही उन्हीं क्वेश्चंस की वजह से आप वो एक्सर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस सॉल्व कर पाओगे। राइट राइट। आई वुड रिकमेंड कि प्लीज वो बाउंसर क्वेश्चंस पे ज्यादा फोकस करो, क्योंकि सर भी ऐसा कभी बोले कि इस तरह के क्वेश्चंस नहीं आते, बट देन स्टिल वो टफ वाले क्वेश्चंस ही आपको हेल्प करेंगे यूजीसी वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। राइट। और फिर एक मुझे एक और चीज राखी क्या लगती है, थैंक यू फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर रिकमेंडिंग टू द स्टूडेंट्स, बिकॉज कई बार स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर आप बहुत डिफिकल्ट करा रहे हैं, जब मैं इजी कराता हूं तो दे आर लाइक सर बहुत इजी करा रहे हो, जब थोड़ा सा डिफिकल्ट कराने लगता हूं तो दे आर लाइक सर बहुत डिफिकल्ट करा रहे हो। तो द पॉइंट इज कि इट्स इंपॉर्टेंट कि आप एक प्रोग्रेशन में चलें। तो अगर आप हमारे लाइव सेशंस देखेंगे तो जब हमने स्टार्ट किया था तब हमारा लेवल कम था, जैसे जैसे हम कवर अप करते गए, क्वेश्चंस डिफिकल्ट होते गए, बहुत ज्यादा सेशंस हमने अजर्शन रीजनिंग पे किए हैं, एटलीस्ट 50 सेशंस हमने अजर्शन रीजनिंग पे किए हैं जो क्वेश्चंस मेरे खुद के बनाए हुए थे। सो व्हाट आई वुड लाइक टू हाईलाइट हियर इज कि अगर आपने थोड़ा ज्यादा पढ़ लिया है, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, कोई प्रॉब्लम थोड़े ना है, कल को आप टीचिंग लाइन में जाने वाले हैं, आपको भी वो काम ही आने वाले हैं। और अगर पेपर खुदा ना खास्ता थोड़ा सा डिफिकल्ट आ गया तो आप फ्लंग हो जाएंगे। सो जस्ट डोंट गेट अट्रैक्टेड टुवर्ड्स दोस चैनल्स या ऐसी चीजों के ऊपर कि आसान है, आसान लग रही है, इजी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं, डिफिकल्ट लगाते ही नहीं है, डिफिकल्ट लगा के जाइए, इजी आते हैं तो भी आप कर पाएंगे और डिफिकल्ट आते हैं तो भी आप कर पाएंगे। सो थैंक यू सो मच राखी, आई एम श्योर कि जो भी आज हमारा डिस्कशन रहा है आपके साथ छोटा सा टाइम फ्रेम में, आपने बहुत इंपॉर्टेंट बातें बता दी हैं, बहुत ऐसी चीजें बता दी हैं जो स्टूडेंट्स को नहीं पता चलती, एंड इट अपीयर्स टू मी दैट आई एम नॉट टॉकिंग टू अ स्टूडेंट, आई एम टॉकिंग टू अ एक्सपीरियंस टीचर नाउ। सो लॉट्स ऑफ गुड विशेस फ्रॉम माय साइड फॉर योर वंडरफुल फ्यूचर एंड आई वुड लाइक टू थैंक यू वंस अगेन फॉर स्पेयरिंग टाइम आउट ऑफ योर बिजी शेड्यूल एंड टॉकिंग टू अवर स्टूडेंट्स। सो थैंक यू सो मच राखी वंस अगेन। थैंक यू सर।